दोस्तों आज हम बात करेंगे लायन वर्सेस बफेलो। क्या आप जानते हैं शेर झुंडों में रहना पसंद करते हैं और वे भैंसों के झुंडों पर हमला करके उनके बच्चों को अपना निवाला बना लेते हैं, लेकिन माँ तो माँ होती है। ऐसे ही कुछ शेरों के झुंड ने भैंसों के झुंडों पर हमला कर दिया। बाकी झुंड भाग जाता है, लेकिन एक माँ चाहती तो वो भाग सकती थी, लेकिन वो अपने बच्चे के लिए शेर से भिड़ जाती है, क्योंकि दुनिया में ऊपर वाले के सिवा अगर कोई प्यार करता है तो एक माँ ही है जो अपने बच्चे से प्यार कर सकती है। लेकिन आखिरकार लायन ने उसके बच्चे को निवाला बना ही लिया।